अरे ओ बेटा भूत, ये लो मैं तुम्हारे लिए चिकन लाया और खा लो, देखना कोई और ना खाए। पापा मुझे दे रहे हैं लेकिन ये चुड़ैल खा जा रही है। बेटा मैंने बर्गर लाया, खा लेना बेटा भूत। मेरी गोलू बेटा जल्दी जल्दी खा ले इस भूत का खाना सारा। बेटा से ले लो। बेटा की जोशी देखने से पहले कौन कौन मेरे जैसे अपने मम्मी से प्यार करता है, जो करते हैं केवल वही चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके कमेंट में आई लव यू मम्मी टाइप कर दे। बेटा ये वाला सेव मैं खा लेती हूँ और इस भूत के बच्चे को दे देती हूँ उसका छिलका। बेटे मैं तुमको जल्दी से बचा लेती हूँ। पापा मुझे बचाओ, पानी आ गया। हाँ बेटे मैं आता हूँ तुमको बचाने, इस पानी से मैं भी देखा बेटे मैंने इस समझदारी से इस दोनों भूत को मार डाला। क्या आप मेरी मम्मी के लिए आई लव यू मम्मी टाइप कर देंगे?